अस्सलाम वालेकुम। ये एसफर्फ की तरफ से रिहेबिलिटेट किया हुआ स्कीम हमारा है। यार मोहम्मद बुरगड़ी है। यहाँ पे हमने यूवीएफ वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाया है। ये इसकी मेम्ब्रेन है जिसमें सैंड फिल्ट्रेशन होती है। ये इसके मेम्ब्रेन है। और ये वहाँ पर इसके कार्टेज फिल्टर है। ये इसका जो है स्टोरेज टैंक है, ये इसका प्रोडक्शन टैंक है। यहाँ पर हमने जो है रॉ सरफेस वाटर को जो है वो यूवीएफ के ज़रिए फ़िल्टर करके लोगों के पीने के लिए साफ़ पानी मुहैया कर रहे हैं। ये सारा सिस्टम जो है सोलर बेस्ड है, जो कि हमारे यहाँ पर सोलर साथ में ही लगा हुआ है इसका, उसके ऊपर ये कंट्रोल होता है।